अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका दिन बहुत अच्छी तरह से चल रहा होगा। और आज हाँ जी, दिन भी चलता है। दिन नहीं सारा कुछ चल रहा है। और आज ब्लैक एक्सरसाइज चली जाएगी, उसका काम तमाम हो गया, यानी कि ख़त्म हो गया सारा काम। और आज अपनी खैबर की सलफ चेंज करें। कल मैं गया था चेंज करवाने के लिए, तो वो इलेक्ट्रिशियन ही नहीं मिला हमें, वो छुट्टी पे था। और अंदर चलते हैं, अंदर भी वो काम, ये जीप थी, आपको शायद पिछली ब्लॉग में दिखाई दी हो, वैसे नहीं। तो ये देखें, ये गाड़ी आई है, फोटो और जीप है। इसकी ना पीछे डिग्गी से दर्ज काफ़ी ज़्यादा है, जो लाइनें हैं ये नहीं सीधी बराबर नहीं है। ये देखें, इधर से अंदर नज़र आ रहा है, ये देखें नीचे से ठीक है, इधर से ये ऊपर से बाहर आई हुई है। ऊपर से भी ये देखें, इधर ये ऊपर से बराबर हुई है किनारी से, इस साइड से भी देखें, और ये नीचे ये सारी आउट है इसकी फिटिंग। ये देखें अंदर से भी नज़र आ रहा है। और ये इसकी दर्द ठीक करनी है। और इधर इसकी ये सेटिंग सही हो गया, इसकी ये दर्द वगैरह ठीक हो गया। अब इसे पेंट करेंगे। इधर मेरे ख्याल से पीस वगैरह लगाएंगे इधर, और ये भी इधर से भी अंदर से इसे भी टांका लगेगा। दर्द वगैरह सब ठीक हो गया। ये देखिए सारी एक जैसी हो गया। ये ऊपर से भी पहले में ये देखिए ऊपर लगती थी, ये देखिए इधर निशान पड़े हुए हैं, और इधर से भी ये सारी। तो अभी ये पेंट होगा, टचिंग होगी इसकी ये सारी। और इधर इसको कंपाउंड कर रहे हैं, बानट को हो गया, फेंडर को भी। और अभी ये दरवाज़ा कर रहे हैं। और इसका ना अंदर से ये चेंज करना है, ये नया और ये पुराना पहले लगा हुआ था, ये एक्सचेंज करना है। ये उतार लिया, अब इसकी चाबी बनवाएंगे तो फिर ये लगाएंगे, इधर इसको फिक्स करेंगे। ये उतार लिया, और इसकी हालत देखें आप। वो रोशनी इस वजह से आ रही है क्योंकि अभी बढ़ोतरी हुई है ना लिखी गई ये वाली, और ये जब लग जाएगी तो रोशनी नहीं आएगी अंदर। तो इसका ये काम मुकम्मल हो गया, रंग, कंपाउंड, सब कुछ, फिटिंग वगैरह सब कुछ क्लियर हो गया। और अब इसे उस साइड पे खड़ी करते हैं, और ये अपनी गाड़ी इधर लगाते हैं। इसका काम है थोड़ा सा, तो इसे लगाते हैं उधर। और इधर ये लड़का ट्रैक्टर लेके आया था, इसका ना रेडिएटर साफ़ करना था। वैसे तो हम ट्रैक्टर का काम करते नहीं हैं, बस वो ले आया तो हमने कहा कर देते हैं। ये रेडिएटर खोल लें अभी मैकेनिक, तो बाद में फिर इसके ऊपर झुला लेते हैं। हाँ, तो ये गाड़ी इधर छाँव में लगा ली है, और ये इधर खड़ी है अभी, और वो 4-5 दिन हो गया उसके ऊपर ही है। और आपको मैं इसका जो सलफ सड़ गया था वो आपको दिखाता हूँ। ये पड़ा हुआ है, ये देखें, ये अंदर से, और ये भी देखें ये टूट गया हुआ।
और अभी से दूसरा सल्फ लगाए थे। कल मैं लगवाने गया था तो इलेक्ट्रिशियन छुट्टी पे था तो अब खुद लगाएंगे। खैर वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत अच्छी नहीं अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में यही सब कुछ था और अब इंशाल्लाह आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। उतनी देर तक अपना ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।